वोवल साउंड ऑफ ओ। जैसे मैंने सभी साउंड कराने से पहले एक चीज़ बताई है कि अगर आपको बच्चा छोटा है तो आप पिक्चर्स के थ्रू सबसे पहले साउंड को कराएं, उसके बाद कोई लेटर या वर्ड उन्हें पढ़ने के लिए दे सकते हैं। तो अगर बच्चा छोटा है आपका तो उन्हें पिक्चर्स के थ्रू, बाकी तो हम डायरेक्ट दे ही सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं पिक्चर्स में पॉट है, पॉट, हॉट, कोट, टॉय, बॉय, टॉप। इस तरीके से बच्चों को साउंड पढ़ने के लिए दे सकते हैं। बट आपका बच्चा बड़ा है तो आप डायरेक्ट उन्हें पढ़ा सकते हैं। जैसे पॉड, तो हमारा आज का जो साउंड है वो ओ है। पॉड, रॉड, गॉड, नॉड, डॉग, लॉग, फॉग, हॉग। अगर आपको बच्चा डायरेक्ट नहीं पढ़ पा रहा है तो मैं सभी साउंड में सबसे पहले यही बताती हूँ कि अगर छोटा बच्चा है तो पिक्चर्स के थ्रू कराइए, नहीं तो आप इन्हें तोड़कर भी पढ़ा सकते हैं। लेटर को, एक एक लेटर को पढ़ाइए तोड़कर। जैसे प ऑड पॉड, र ऑड रॉड, ग ऑड गॉड, न ऑड नोड। तो बच्चे अगर लेटर पहचानना आ रहा है उसके बाद पिक्चर्स के थ्रू, उसके बाद हम डायरेक्ट पढ़ा सकते हैं। ड ऑग डॉग, ल ऑग लॉग, फ ऑग फॉग, ह ऑग हॉग। अगर बच्चा तोड़कर नहीं डायरेक्ट पढ़ सकता है तो उसे डायरेक्ट भी आप पढ़ा सकते हैं। पॉट, कॉट, नॉट, लॉट, रोज, नोज, डोज, लोज। ये आप देख रहे होंगे, यहाँ थोड़ा सा टिपिकल होगा बच्चों को पढ़ने के लिए। ये जो वर्ड है क्र, तो इसमें ब्लेंडिंग वर्ड है ये, तो उससे बताइए बच्चों को। सी आर को क्र बोलते हैं, ओ डब्ल्यू एन को आउन, तो क्र आउन। डी ड, डी तो पढ़ लेता है बच्चा, तो डी ओ डब्ल्यू एन को बताइए आउन बोलते हैं, ड आउन। जैसे क्र आउन पढ़ाता हूं उसी तरीके से ब्र, बी आर को ब्र आउन, ब्राउन, नाउन। ये क्राउन, डाउन, ब्राउन, ये है ब्लेंडिंग वर्ड। अगर आपने ब्लेंडिंग वर्ड नहीं पढ़े हैं तो हमारे चैनल पर जाकर आप ब्लेंडिंग वर्ड्स को पढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से बच्चों को पढ़ा सकते हैं। सेपरेट सेपरेट कराइए, उसके बाद हम कंबाइन कर सकते हैं, तो बच्चों को समझ आएगा और बच्चे बड़े बड़े लेटर भी पढ़ने के एबल हो जाएंगे। तो मैं ये भी साथ में बताती हूँ कि जब भी हम कोई साउंड पढ़ा रहे हैं तो साथ में हमें एक पैराग्राफ जरूर रखना चाहिए, जिससे साइड वर्ड्स भी रीड होते हैं और एक्स्ट्रा वर्ड भी हम उन्हें बच्चों को पढ़ाते हैं। तो है आई एम जॉय, आई एम अ बॉय, आई हैव अ टॉय, आई सी एस डबल ई है तो सी अ कॉप, द कॉप हैज अ डॉग, आई हैव अ टॉप। देखा कितना इजी था ये, और कितने इजी वे में हमने ओ का साउंड कराया। और इस तरीके से हम बच्चों को इजी वे में बच्चों को ओ साउंड भी हम करा सकते हैं। तो चाहे कोई सा भी हम साउंड ले रहे हैं तो बच्चों को ये पैराग्राफ जरूर शामिल करना चाहिए। इससे साइड वर्ड्स भी रीड होते हैं, बाकी हम एक्स्ट्रा वर्ड भी बच्चों को पढ़ाते हैं। तो इस तरीके से छोटे छोटे एक्सरसाइज करा के, छोटे छोटे वर्ड्स लेके हम बच्चों को साउंड करा सकते हैं। ये हमारे सिंगल्स, मतलब ये सिंपल साउंड समझ लीजिए आप, ओ ई जो भी कराए हैं, बट इसके लॉन्ग साउंड भी होते हैं। तो लॉन्ग साउंड अभी शामिल ना करके छोटे छोटे वर्ड्स बच्चों को सबसे पहले पढ़ाइए, उसके बाद में लॉन्ग साउंड पे हम आएंगे। तो छोटे छोटे वर्ड्स से बच्चे साउंड सीखते हैं कि किसका साउंड निकल रहा है। तो इस तरीके से हम बच्चों को साउंड करा सकते हैं। जैसे हमने बताया, आप अगर इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो बच्चे डेफिनेटली साउंड सीखेंगे और साइड वर्ड्स भी बच्चे जान जाएंगे। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।